बस आज हम बात करने वाले हैं Vivo S17 के बारे में, जो कि बहुत जल्द इंडिया में लॉन्च होने वाली है। ये हुई ना बात। और इसकी फीचर्स के बारे में बात करें तो 8GB एंड 12GB रैम, 256GB एंड 512GB इंटरनल स्टोरेज। और डिस्प्ले की बात करें तो 6.78 इंचेस AMOLED डिस्प्ले मिल जाती है। और कैमरा की बात करें तो 50MP का रियर में कैमरा मिल जाती है, पूरी OIS एंड 50MP फ्रंट सेल्फी। बैटरी की बात करें तो 4600 mAh बैटरी मिल जाती है। स्नैपड्रैगन 778G प्लस ऑक्टा कोर चिपसेट मिल जाती है एंड 13 डिस्प्ले फिंगरप्रिंट। तो बस इस पर 3 कलर ऑप्शन देखते हैं मिल जाती है, ब्लैक, सी फ्लावर एंड सी ग्रीन। प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस 29,490 रुपीज स्टार्ट होने वाली है। तो बस इसका फुल वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगी। ये क्या बात करता है यार।